तो ये सब चार्ज खुल गया, निकल गया। पीछे से देखिए अंदर से ऐसा है, इसको भी साइड रखते हैं। देखिए यही सर्किट है, सर्किट देखिए ऑन ऑफ करने वाला बटन है, ये देखिए लाइट है, ये लाइट है। लाइट के तो शीशा लेंस निकालिए, लाइट ये वाला इसको भी इसी में डाल देते हैं। देखिए ये सेंसर दिया कि आप फिंगर से भी काम कर सकते हैं। देखिए सेंसर डिटेक्टर है, फिंगर से लेगा यहाँ पे। और यहाँ पे सेल लगा है, सेल का दुकान निकला प्लस माइनस बैटरी का। आज हम यहीं पे आपको कनेक्शन करने वाले हैं। इसके लिए आपको चाहिए पहले लिथियम बैटरी, लिथियम बैटरी 3.7 वोल्ट का बैटरी चाहिए आपको। पहले 1K का रजिस्टेंस चाहिए आपको। 3.7 वोल्ट का एलईडी चाहिए पीला कलर का आपको। 4007 का डायोड चाहिए आपको पहले 1 एम्पियर का। वो आपको 5 वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट चाहिए आपको, जिससे आप इसको चार्ज करेंगे।